एक दिन एक मोटा तोता उड़ते उड़ते एक गांव में आ जाता है। गांव का एक लड़का उसे देखता है, रस्सी से पकड़ लेता है और पिंजरे में बंद कर देता है। तोता भूख और डर से जोर जोर से रोने लगता है। तभी जंगल से एक चालाक बिल्ली गांव में आती है, पिंजरे का ताला अपने पंजों से खोलती है और तोते को बाहर निकाल लेती है। दोनों मिलकर गांव वालों से बचते हुए जंगल की तरफ भाग जाते हैं, मगर तोता फिर भी रोता रहता है क्योंकि किसी ने उसकी रील को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया था।